दोस्तों बहुत सारे लोगों की समस्या आ रही थी कि उनके जो कैमरे से रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें ऑडियो की बहुत बड़ी फॉल्ट आ रही थी, ऑडियो क्लियर नहीं हो रहा था और वो चाहते थे कि कोई भी वायर न जाए, वायरलेस होना चाहिए, ऐसा माइक होना चाहिए कि जो कि कैमरे में कनेक्ट हो जाए और आसानी के साथ वीडियो रिकॉर्ड कर दे, वो भी परफेक्ट ऑडियो के साथ। तो आज उसका सलूशन के लिए हम लेकर आए हैं एक बहुत ही प्यारा सा शानदार प्रोडक्ट जो कि आपके कैमरे में ही कनेक्ट हो जाएगा और शानदार जबरदस्त आवाज आपके लिए देने वाला है। हमारे पास कैमरा भी है और माइक भी है, दोनों को आपस में कनेक्ट करेंगे और दिखाएंगे कि आखिर कितनी इसमें फिल्टर होकर आवाज निकल रही है। तो चलिए पहले इसकी हम रेट की बात कर देते हैं, रेट कितने का मिलने वाला है और इसके अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों ये हमारे प्रोडक्ट को हमने निकाल रखा है बाहर। इसमें एक ही बॉक्स में 2 पेयर हमने मंगाया था जोड़ा, जैसे कि हम चाहें किसी के साथ, क्योंकि जैसे हम टेलीविजन में काम करते हैं तो उसमें किसी का इंटरव्यू या फिर डिबेट करना हो तो 2 लोगों को एक ही बार में बोल सके, उसके लिए मैंने पेयर इसका ऑडियो रिकॉर्डिंग के लिए मंगाया था कि ताकि एक करके 2 लोग एक साथ लगा सके। तो इसके साथ मिलता है शानदार सा कनेक्टर जो कि बहुत ही छोटा है और आपके कैमरा या फोन में आराम से ये प्लग हो जाएगा तो और ऑडियो भी परफेक्ट आ जाएगा। तो चलिए सबको हम लगा के दिखाएंगे कैसे इसकी आवाज आती है। तो पहले इसके हम रेट की बता दें कि कितने का मिलने वाला है। तो दोस्तों अगर आप ऑनलाइन मंगवाना चाहेंगे तो हम आपको अपने कैमरामैन से कहेंगे थोड़ा नजदीक आ जाए और इसमें दिखा दें कि कितने का मिलने वाला है। जैसे कि मैंने इसको खोल रखा है, इसका जो मॉडल नंबर है यहाँ पर है K35 वायरलेस माइक्रोफोन। तो इसमें जैसे कि मैंने मंगवाया था तो 606 रुपये का हमें मिला था, हालांकि हालांकि हमें 613 रुपये शो कर रहा है। जैसे कि 299 इसमें सिंगल पीस शो कर रहा है और इसमें 695 शो कर रहा है। तो अलग अलग अगर वेबसाइट पर जाएंगे तो अलग अलग रेट होने वाले हैं। तो दोस्तों इसी तरह अगर आप चाहें तो हम यहाँ शॉपिंग पर जाएंगे, शॉपिंग से ही अदर कई चीज़ों के रेट लिस्ट यहाँ से हम देख सकते हैं कि किस ब्रांड पर कितने का मिलने वाला है। जैसे कि फ्लिपकार्ट जो है 668 रुपये का यही चीज़ जो है वो सेल कर रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 668 रुपये का सेल कर रहा है और सेम प्रोडक्ट है, मॉडल नंबर भी यही है। तो चलिए हम आप इसको कनेक्ट करके अपने कैमरे में दिखाते हैं कि आखिर इसकी ऑडियो कैसे आती है, क्योंकि अभी तो मैंने जो बात किया था वो सिर्फ इसके प्रोडक्ट की बताया था, इसमें बहुत सारी कमियाँ और आएंगी, उसके लिए हम अलग अलग पार्ट बना देंगे। तो इसके साथ एक छोटा सा इसको चार्ज करने के लिए डेटा केबल भी आता है जो कि इसमें ही नीचे छोटे से बॉक्स में रखा रहता है। इसको हम दिखा देते हैं ताकि आप पूरे बॉक्स को, ये छोटा सा केबल आता है, C टाइप का है केबल, इसी से ये इसमें आपके जो ये दोनों कनेक्टर हैं ये चार्ज हो जाएंगे। ये पोर्ट जो है तीनों में लगेगा, ये भी चार्ज होगा आपका, रिचार्जेबल है, और ये दोनों भी रिचार्जेबल है, दोनों ये चार्ज करने पड़ेंगे। तो चलिए एक हम अपने कैमरामैन को ये देंगे, वो भी कुछ बोलेंगे और हम भी कुछ बोलेंगे, तो देखते हैं कि ऑडियो कैसा रिकॉर्ड कर रहा है। तो इसको लगाना कहाँ है हम आपको पहले बता देते हैं। जैसे कि हमने कैमरा ले रखा है, ये Z50 कैमरा है कैनन का। इधर जो है वो HDMI का ऑप्शन होता है, HDMI इधर लगा सकते हैं, लेकिन इसके अपोजिट साइड जब आप जाएंगे तो अपोजिट साइड यहाँ पर देख सकते हैं ऑक्स का केबल बना हुआ है, ऑक्स वाले में ही इसको प्लग करना है, इसको कनेक्ट कर। लेकिन कनेक्ट करने से पहले इसमें एक छोटी सी बटन लगी रहती है, छोटी सी बटन आपको पुश करना रहेगा। जैसे ही हम यहाँ बटन पुश करेंगे, अभी हम आपको दिखाते हैं, ये देखो यहाँ लाइट ब्लिंक करने शुरू हो गई है। लाइट ब्लिंक करेगी तब तक जब तक आपकी ये कनेक्ट नहीं होगी। चलिए इसको भी ऑन करते हैं, इसमें भी नीचे बटन दिया हुआ है। चलिए हम बटन दबाते हैं और दोनों को देखिए एक साथ, ये देखो अब दोनों की लाइट उठ गई क्योंकि ये दोनों आपस में अब कनेक्ट हो चुके हैं। अब बारी आती है तीसरे की, अब तीसरा भी तब तक ब्लिंक करेगा जब तक ये कनेक्ट नहीं, जैसे ऑन किया देखिए ये भी कनेक्ट हो गया। अब ये 2 इसके डिवाइस के साथ कनेक्ट हो गए हैं। तो चलिए इसके साथ अब कनेक्ट हो गए हैं तो इसको करते हैं कैमरे में प्लग। तो पहले एक हम अपने कैमरामैन को लगा देंगे, वो भी बोलेंगे, उनकी आवाज चेक करेंगे कितनी दूरी से रिकॉर्ड कर पा रहा है, किस टाइप से रिकॉर्ड कर रहा है। एक हम अपने पास लगा देते हैं, यहाँ पर थोड़ी दूरी पर लगाया ताकि आवाज क्लियर मिल सके। ठीक है, कैमरे को हम पहले ऑन करते हैं। कैमरा हमारा यहाँ से ऑन हो चुका है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं। और जैसे ही इसको हम प्लग करेंगे, जैसे इसको लगाएंगे, यहाँ एक नोटिफिकेशन दे देगा। ठीक है, जरा इस पे स्क्रीन पर ही ध्यान देना,
अगर ब्लर आ रहा हो तो उसको सही कर लीजिए, कैमरामैन से कहेंगे कि ब्लर आ रहा हो तो सही कर लीजिए, ठीक है। तो हम यहाँ पर देखना, ये जैसे इसमें लगाएंगे एक छोटा सा नोटिफिकेशन देगा ये देखो यहाँ पर लिख कर आ गया कि आपका ऑडियो जो है वो कनेक्ट हो गया, एक सिंबल सा देता है कि ऑडियो कनेक्शन का सिंबल देता है। तो पहले एक छोटी सी क्लिप हम इससे शूट करने वाले हैं। अब हम कैमरे को बंद करेंगे, अब जो भी वीडियो हमारा देखने वाले हैं तो वो अब हमारा कैमरे से स्टार्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों ये वीडियो को यहीं रोकते हैं और कैमरे से अब शूट करते हैं।